Yes, welcome again students. Now in this is the second part of the chapter matrices of class plus 2. Now in this video we will discuss about the types of the matrices. How many types of matrices are there? What are these? The first type, that is row matrix. Clear? Row matrix. Now in the previous video you have learnt about the matrix, order of the matrix. So how we will write order? Rows multiplied by columns. Rows by columns. Now row matrix is that matrix in which there is only one row and as many number of columns that can. So for example, rows are horizontal, only one row. 1, 2, 3, 0, -1. So this is a row matrix. रो मैट्रिक्स क्या होती है जिसमें सिर्फ एक ही रो हो, तो इसका ऑर्डर क्या होगा? 1 क्रॉस. तो कॉलम्स कितने हैं? 1, 2, 3, 4, 5. 5 कॉलम्स आर देयर. क्लियर? दिस इज द रो मैट्रिक्स. देन नेक्स्ट, तो इसे ऐसे भी बोल सकते हैं, रो मैट्रिक्स वो है इफ ए इज अ रो मैट्रिक्स हुज एलिमेंट इज रिप्रेजेंटेड बाय ए आई जे. इफ आई इज वन, आई इज वन मीन्स देयर इज ओनली वन रो. क्लियर? Now next is column matrix. Now column matrix, so that will be a matrix in which there will be a single column, only one column. For example, 0, -1, 4, 5. This is a column matrix. Now four rows, horizontal are rows, four rows are there and one column. So if B is equal to Bij is a column matrix, then value of j will be 1, means there will be only one column. Clear? Now next is square matrix. Square matrix is that matrix in which number of rows and columns are equal. If A is equal to Aij is a square matrix, then I will be equal to j, value of I will be equal to value of j. For example, 3, 0, 4, -1, 2, 3, 7, 9, -8. So this is a square matrix. 3 rows and 3 columns. Clear? This is a square matrix. Next is rectangular matrix. So rectangular matrix understood in which rows and columns will not be equal. Clear? 4th type of the matrices is rectangular matrix. Rectangular matrix. So it is a matrix in which if A is equal to Aij is a rectangular matrix, then I will not be equal to j, means number of columns will not be equal to number of rows. For example, 2, 3, 1, -1, 2, 4. So this is a what? Rectangular matrix. So it is, they are having 2 rows and 3 columns. Clear? Next is zero matrix. जीरो मैट्रिक्स और नल मैट्रिक्स, जीरो भी बोल सकते हैं इसको, नल मैट्रिक्स भी बोल सकते हैं. तो दिस इज द मैट्रिक्स हुज एवरी एलिमेंट इज जीरो. क्लियर? इसको ओ के साथ नोट करना है. ओ रिप्रेजेंट अ जीरो मैट्रिक्स. दैट इज द मैट्रिक्स दैट इट कैन बी रेक्टेंगुलर और स्केयर, वट एवर. जीरो मैट्रिक्स रेक्टेंगुलर भी हो सकती है और स्केयर भी हो सकती है. एंड it will be a zero matrix if every element of the matrix will be zero. Clear? Now next is diagonal matrix. तो इसको ऐसे if A is equal to O, तो O हमारे पास zero matrix कब होगी? If for all Aij, for all Aij, Aij is equal to 0. मतलब इसका मतलब है for all. हर एक एलिमेंट, यू नो एलिमेंट्स ऑफ द मैट्रिक्स, मैट्रिसेस आर रिप्रेजेंटेड बाय Aij. इफ ऑल Aij आर 0, मींस ऑल एलिमेंट्स आर 0, देन इट इज द जीरो मैट्रिक्स और नल मैट्रिक्स. नेक्स्ट इज डायगनल मैट्रिक्स. डायगनल मैट्रिक्स, अब ये डायगनल मैट्रिक्स देखो, ये सिर्फ स्केयर मैट्रिक्स का होता है. डायगोनल मैट्रिक्स, इट इज अ स्केयर मैट्रिक्स, इट इज अ स्केयर मैट्रिक्स. इसकी डेफिनेशन,
if where it is a square matrix in which Aij is equal to 0 for all I not equal to j, and Aij is non-zero for all I is equal to j. इसको समझो पहले, ठीक है? ये एक स्केयर मैट्रिक्स होगी. एक एग्जांपल लेते हैं हम 3x3 की स्केयर मैट्रिक्स की. 3x3 स्केयर मैट्रिक्स, इसके एलिमेंट्स कैसे होंगे? a11, a12, a13, a21, a22, a23, a31, a32 एंड a33. दिस इज द स्केयर मैट्रिक्स ऑफ ऑर्डर 3x3, 3 रोज एंड 3 कॉलम. अब ये क्या लिखा है देखो, कहता है aij 0. कौन से aij 0 होंगे? यहां पे I is not equal to j. अब देखो I और j की वैल्यू इक्वल कहां नहीं है? दिस इज नॉट इक्वल, हियर इट इज, हियर मीन दीज आर द एलिमेंट, दीज आर द सिक्स एलिमेंट्स a12, a13, a23, a21, a31 एंड a32. हियर I इज नॉट इक्वल टू j, 1 2 1 3, क्लियर? तो दीज एलिमेंट्स विल बी जीरो, मींस ये वाले एलिमेंट क्या होंगे? जीरो होंगे, क्लियर? a12 जीरो होगा, 1 3, देन a21, a23, a31 एंड a32, ये एलिमेंट जीरो. और ये जो एलिमेंट है दीज विल बी नॉन जीरो, aij विल बी नॉन जीरो इफ i इज इक्वल टू j. कौन से aij नॉन जीरो हो गए? जहां पे i और j की वैल्यू सेम है. तो सेम कहां पे? 1 1, 2 2 एंड 3 3, दीज विल बी नॉन जीरो, -1 2 4, व्हाटएवर, क्लियर? तो दिस इज अ डायगोनल मैट्रिक्स, क्लियर? जैसे स्केयर का डायगोनल होता है, स्केयर का डायगोनल, देयर आर टू डायगोनल्स, बट हियर इन द मैट्रिक्स वी विल कंसीडर ओनली वन डायग्राम फ्रॉम टॉप लेफ्ट टू बॉटम राइट. तो दीज आर नोन एज डायगोनल एलिमेंट्स, क्लियर? ये जो यहां पे aij इज अ डायगोनल एलिमेंट, ये डायगोनल एलिमेंट्स फॉर ऑल आई इज इक्वल टू जी, क्लियर? इन्हें हम बोलते हैं डायगोनल एलिमेंट्स, a11, a22, a33. सिमिलरली इफ द मैट्रिक्स इज ऑफ ऑर्डर 4x4, देन a44, क्लियर? वो सारे एलिमेंट्स जहां पे आई और जे की वैल्यू सेम है, दैट आर नोन एज डायगोनल एलिमेंट्स. और अगर डायगोनल एलिमेंट्स नॉन जीरो है, बाकी सारे जीरो हैं, तो देन इट विल बी अ डायगोनल मैट्रिक्स, क्लियर? नाउ नेक्स्ट, नेक्स्ट इज स्केलर मैट्रिक्स. नेक्स्ट इज स्केलर मैट्रिक्स. स्केलर मैट्रिक्स इज दैट मैट्रिक्स, इट इज अ टाइप ऑफ डायगोनल, इट इज अ डायगोनल मैट्रिक्स इन विच aij आर इक्वल फॉर ऑल i इज इक्वल टू j. अब यहां पे पहले लिख दे कि ये डायगोनल मैट्रिक्स है. तो डायगोनल मैट्रिक्स है, इट मींस द नॉन डायगोनल एलिमेंट्स वेयर i इज नॉट इक्वल टू j, दैट विल बी जीरो. तो ये डायगोनल एलिमेंट्स वो क्या होंगे? aij आर इक्वल फॉर ऑल i इज इक्वल टू j, जहां पे i और j इक्वल है, तो वो डायगोनल एलिमेंट्स होते हैं. तो वो सारे क्या होने चाहिए? इक्वल, 4 4 4. तो दिस इज अ स्केलर मैट्रिक्स, क्लियर? अब नेक्स्ट, नेक्स्ट आ गया हमारे पास यूनिट मैट्रिक्स. यूनिट मैट्रिक्स और इसे आइडेंटिटी मैट्रिक्स भी बोल लेते हैं, आइडेंटिटी मैट्रिक्स. तो दिस इज डिनोटेड बाय आई, क्लियर? आइडेंटिटी, जैसे जीरो मैट्रिक्स वी डिनोटेड बाय ओ, कैपिटल ओ, एंड यूनिट मैट्रिक्स और आइडेंटिटी मैट्रिक्स दैट इज डिनोटेड बाय आई. तो ये क्या है? इट इज अगेन अ
diagonal matrix in which ai j is equal to 1 for all I is equal to j. अब वो वाले एलिमेंट्स डायगनल एलिमेंट्स कौन से होते हैं? ए आई जे विल बी डायगनल एलिमेंट इफ ए इज आई इज इक्वल टू जे, मींस ए वन वन ए टू टू ए थ्री थ्री ए फोर फोर, ये सारे डायगनल एलिमेंट्स हैं। अगर डायगनल एलिमेंट्स नॉन जीरो हैं तो वो हमारे पास होती है डायगनल मैट्रिक्स। अगर डायगनल एलिमेंट्स इक्वल हैं बाकी सारे जीरो तो दैट इज द स्केलर मैट्रिक्स। अब यहां पे क्या है, यूनिट मैट्रिक्स में क्या होता है, दिस इज अगेन अ डायगनल मैट्रिक्स, इट मींस नॉन डायगनल एलिमेंट्स विल बी जीरो एंड ऑल आई जे आर ए आई जे आर वन इफ आई इज इक्वल टू जे, मींस डायगनल एलिमेंट्स यहां पे क्या होंगे, वन होंगे। क्लियर? ए वन वन ए टू टू ए थ्री थ्री क्या होंगे, वन। तो दिस इज द आइडेंटिटी मैट्रिक्स। क्लियर? आइडेंटिटी मैट्रिक्स जैसे नंबर्स में जो वन का रोल होता है, सेम इज द रोल ऑफ आइडेंटिटी मैट्रिक्स इन द मैट्रिसेस। जैसे किसी भी नंबर को वन के साथ मल्टीप्लाई करें, प्री मल्टीप्लाई और पोस्ट मल्टीप्लाई, तो दैट विल गिव द सेम नंबर। सिमिलरली इफ वी मल्टीप्लाई एनी मैट्रिक्स विद आइडेंटिटी मैट्रिक्स तो इट विल गिव द सेम मैट्रिक्स। क्लियर? ये व्हेन वी विल डू हाउ टू मल्टीप्लाई टू मैट्रिसेस वहां पे आपको ये समझ आएगा। क्लियर? तो दिस इज दिस इन दिस वीडियो वी हैव लर्नड 8 टाइप्स ऑफ मैट्रिसेस। अगर किसी को समझना है दोबारा रिवाइंड करके देखो, यू विल गेट द टॉपिक। क्लियर? सो थैंक यू सो मच।